गुलिस्तान की कहानियाँ अज शेख सदी रहमत आरतब अमीर हसन नूरानी आवाज़ और पेशकश आसिफ बालसैन आज की कहानी सब इंसान एक दूसरे के भाई हैं एक बार मैं दमश की जामे मस्जिद के अंदर हज़रत अलैहिस्सलाम की क़बर के सिरहाने बैठा हुआ था इतफाक से अरब के एक मुल्क का बादशाह वहाँ ज़ियारत के लिए आया वो बादशाह ना इंसाफी में मशहूर था पहले उसने नमाज अदा की फिर खुदा से दुआ मांगी क्योंकि मालदार और फकीर सब खुदा के बंदे हैं और इसके नज़दीक सब बराबर हैं जो दुनिया में ज़्यादा दौलतमंद हैं वो खुदा के यहाँ सबसे ज़्यादा मोहताज हैं इसके बाद उस बादशाह ने मेरी तरफ देखा और कहने लगा आप दरवेश हैं और सबके फ़ायदे का ख़्याल रखते हैं आपका नेक अमल और सच्चाई खुदा पसंद करता है आप मेरे लिए दुआ करें मैं इस ज़माने में एक बड़े दुश्मन के हाथों खतरे में हूँ मैंने जवाब दिया कि तुम अपनी पर रहम करो ताकि ताकतवर दुश्मन से तुमको तकलीफ ना पहुँचे या रखो के जो शख्स गिरे पड़े मुसीबत के मारे हुए लोगों पर मेहरबानी नहीं करता शायद उसको ये डर नहीं होता कि उसकी मुसीबत में भी कोई उसका साथ न देगा जो बुराई का बीज बोकर अच्छाई की उम्मीद करता है वो अपना दिमाग ख़राब करता है आदम के औलाद यानी तमाम इंसान एक दूसरे के साथ ऐसा ताल्लुक़ रखते हैं जैसे एक जिस्म के अजा एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं जब बदन के किसी एक हिस्से में दर्द होता है तो सारा जिस्म बेचैन हो जाता है इसी तरह जब एक इंसान को तकलीफ़ पहुंचती है तो सब इंसानों को बेचैन हो जाना चाहिए दोस्तों इस कहानी से हमें यही नसीहत मिलती है कि हम मुसीबत के मारे हुए लोगों पर मेहरबानी करें उनका साथ दें तो हमारा भी जो है अल्लाह ताला साथ देगा अगली वीडियो में फिर एक नई कहानी के साथ मुलाकात होगी तब तक ना चीज़ को इजाज़त दीजिए अस्सलामुअलैकुम अल्लाह हाफिज़